क्या दिखा रही हो फ्राइडे? बर्लिन पुलिस की जरूरी सूचना। हेलीकॉप्टर स्टार्ट करो। बार्न्स के गिरफ्तार होते ही टास्क फोर्स ने एक साइकियाट्रिस्ट को बुलाया था। अगले ही घंटे संयुक्त राष्ट्र ने जनीवा से डॉक्टर थीरो ब्रुसार्ड को भेज दिया और ये आदमी उनसे मिला। तुमने इस चेहरे को पहचानने की कोशिश की? आप मुझे क्या समझते हैं? मेरे ख्याल से तुम हॉट एंड सेक्सी हो। तब तो आपके ख्यालों में कोई और ही होगी। बिल्कुल सही पकड़े। ये फर्जी डॉक्टर असल में कर्नल हेलमुट ज़ीमो है, सोकोवियन जासूस। ज़ीमो एको स्कॉर्पियन के नाम से सोकोवियन कातिलों की एक गैंग चलाता था। तो असली ब्रूसार्ड का क्या हुआ? वो बर्लिन के होटल में मरा हुआ पाया गया। वहाँ पुलिस को नकली बाल और एक नकली चेहरा बरामद हुआ जो मेल खाता है जेम्स ब्यूकानैन बार्न्स से। इसको तो मैं छोड़